हेलो गाइस, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ एक स्पेशल वीडियो जिसमें हम आज स्टार सिटी टीवीएस स्टार सिटी के इस चेसिस फ्रेम को कलर करने वाले हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से किसी भी बाइक के फ्रेम को आप लो बजट में किस तरह से पेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में देखिए आप इस फ्रेम को कितना जंग लगा हुआ है, इसको आप कलर करने वाले हैं और कलर करके एक कस्टम लुक देने वाले हैं। यहाँ पूरी तरह से इसको जंग लगा हुआ है, देख सकते हैं आप पूरा वीडियो में। और इसको फ्रेम को कैसे पेंट करना है और वो कौन से कलर हैं, इन कलर्स के बारे में मैं आज आपको डिटेल से बताने वाला हूं। और इसके लिए आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं। तो इन कलर्स के बारे में जानते हैं। यह क्यूब का ओरिजिनल ऑरेंज लिक्विड कलर एक्रेलिक लेकर पहले हम इसको वाइट पेंट करेंगे, उसके बाद इस कलर को हम यूज़ करेंगे। और ये काफ़ी प्रोडक्ट्स में यूज़ होता है, जिसमें कार, बाइसिकल एंड रेफ्रिजरेटर और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स में इसको यूज़ में लिया जाता है। लेकिन उससे पहले फ्रेम को वाइट पेंट करना ज़रूरी है, इसलिए हम इसको सबसे पहले वाइट प्राइमर पेंट करेंगे, उसके बाद हम उसको ऑरेंज कलर करेंगे। इन दोनों का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इस फ्रेम को वाइट कलर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन एंड अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और इन कलर्स को परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। इसमें हर तरह के कलर अवेलेबल हैं। इसमें आपको ऑरेंज, ग्रीन और ब्लू हर तरह के फ्लोरेसेंट कलर आपको मिल जाएंगे।